ग्लास की क्वालिटी चेक करने के लिए ओल्ड कट किए हुए ग्लास से न्यू ग्लास को कंपेयर कर लेना है। अगर कैमरा नॉच साइड बॉर्डर सेम है तो आपके डिस्प्ले की फिटिंग फिनिशिंग ओरिजिनल जैसे आएगी। ग्लास का सही अलाइनमेंट करने के लिए आपको कैमरा नॉच पे ध्यान देना है। कैमरा नॉच अगर सेंटर में है तो अलाइनमेंट 100% प्रॉपर आएगा। वैक्यूम प्रेशर 60 अबाव पे रख के सिंपल पंच करना है। उसके बाद जो थोड़ा बहुत बबल रह जाता है उनको बबल रिमूवर मशीन में रख के निकाल लेना है। 2 मिनट के लिए यूवी लाइट में रखना है। इससे ओसीए हार्ड हो जाएगा, रिटर्न बबल भी नहीं आएगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक शेयर करके सब्सक्राइब फॉलो जरूर करना और आपका क्वेश्चन कमेंट करना मत भूलना, क्योंकि मैं